अगर आपके बच्चे की उम्र 2 साल से ऊपर है तो विक्स का इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसकी वजह से कूलिंग सेंसेशन पैदा होती है और बच्चे के सांस लेने में आसानी होती है। अगर आपके बच्चे को बुखार बहुत ज़्यादा है, बच्चे ने खाना पीना कम कर दिया है, तो आपने फ़ौरन अपने डॉक्टर से रजू करनी है। याद रखें, बच्चे की खांसी के लिए कफ सप्रेसेंट, कफ को दबाने वाले सिरप इस्तेमाल नहीं करने, इससे बीमारी की शिद्दत ज़्यादा हो सकती है और बच्चे के लिए मसला हो सकता है। उम्मीद है ये मालूमात आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगी। अपने बच्चों का ख्याल करें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।